भद्राद्री कोत्तागुड़म जिले के ईश्वरावपेट के कबायली लड़कियों के होम स्कूल में एक बहुत ही नायाब 2 सरों वाला नारियल का दरख्त शोर मचा रहा है। मुकामी लोगों का कहना है कि जब नारियल का यह दरख्त लगाया गया तो इसका एक सर था और दरख्त थोड़ा बड़ा होने के बाद 2 हिस्सों में बंट गया और दूसरा सर बन गया। स्कूल के बच्चे खुशी का इजहार कर रहे हैं कि हमारे स्कूल में नारियल के दरख्त के 2 सर है। वहाँ के तुलबा इस नायाब दरख्त को इस स्कूल में शामिल होने वाले नए बच्चों को दिखाते हैं। साइंसदानों का कहना है कि नारियल के ये दरख्त शाज़ व नादार ही 2 सर बनते हैं। कहा जाता है कि जब जीनियाती मसाइल होते हैं या जब मौसम में तब्दीली आती है और गरज चमक और बिजली गिरती है तो वो 2 हिस्सों में बंट जाते हैं। साइंसदानों का कहना है कि दरख्त की नशोनुमा के दौरान तना 2 हिस्सों में तकसीम होकर 2 सर ज़ाहिर होता है। यहाँ जहाँ नारियल का पौधा लगाया गया है वहाँ की मिट्टी में मौजूद ग़िज़ाई अज्जा भी इन 2 सरों के बढ़ने की वजह हो सकते हैं।